फ्रेंड्स वेलकम टू ऑफर्स इलेक्ट्रिकल वर्क। तो भाई मेरे पास ये सिस्टम रिपेयर होने के लिए आया है। ये मेरे पास बाकी में 3 बार रिपेयर होने आ चुका है। तो इसका मैं जेन्युइन काम करके कस्टमर को देना चाहता हूँ। तो का बार बार कस्टमर के पास से जा रहा है, फिर वापसी आ जा रहा है। मतलब 1-2 महीने चल रहा है, फिर हमारा वापसी आ जा रहा है अपने रिपेयर होने के लिए। तब इसके अंदर जो प्रॉब्लम है हमारी, इसके अंदर सिर्फ बेस आ रही है, बाकी क्या इसमें कोई सैटेलाइट में साउंड नहीं है। मैं साउंड को प्ले कर लेता हूँ, इससे आपको साउंड देखने को मिलेगा। देख सकते हो साउंड आ रहा है, ठीक है। सिर्फ साउंड आ रहा है, मतलब रेज आ रही है, बाकी का कोई साउंड नहीं आ रहा है। तब उसको पूरा अच्छे से रिपेयर करेंगे, रेस्टोरेशन करेंगे इसकी। अगर आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन करना है तो इंस्टाग्राम पे मैं क्वेश्चन का बार दे दूंगा, वहाँ से आप क्वेश्चन कर सकते हैं मुझे। और बाकी का व्हाट्सएप चैनल पर भी वीडियो आ जाएगी, यूट्यूब चैनल पर भी वीडियो आ जाएगी, तो वहाँ से आप जाकर देख सकते हो, ठीक है। चलिए इसको जनरल डिलीवर करते हैं। बिफोर एंड आफ्टर में बहुत फ़र्क हम इसको देने वाले हैं, ठीक है। फ्रेंड्स इसकी बोर्ड की जो हालत है भाई, आप देख सकते हो भाई कैसी होगा ये बोर्ड की हालत। तो अब ये बस बोर्ड तो रिपेयर होगा नहीं, सीधी सी बात है भाई। इसमें देख सकते हो ये बोर्ड तो अभी रिपेयर होगा नहीं। रिपेयर हो भी जाए तो भी हमारा उसमें ये इसके अंदर फॉल्ट आते रहेगा बार बार, ठीक है। ये रिपेयर हो भी गया तो भाई इसके अंदर बार बार ये फॉल्ट आते रहेगा। तो सीधी सी बात है कि बोर्ड हमें चेंज करनी होगी। तो ये हमारा दोस्तों 4.1 बोर्ड है, तो इसके अंदर हम डालेंगे 2.1 बोर्ड, ठीक है। 2.1 बोर्ड डाल देंगे हम इसके अंदर, वायरिंग पूरी चेंज कर देंगे, ठीक है। बिफोर एंड आफ्टर में भाई बहुत फ़र्क इसके अंदर हम करने वाले हैं। तो भाई पार्ट 1 पार्ट 2 वीडियो जो आने वाली है मैंने वहाँ डाल भी दिया है, ठीक है। तो इसके अंदर दोस्तों पार्ट टू वीडियो आने वाली। पार्ट 1 में मैंने इसको निकालने का तरीका दिखा दिया है। पार्ट 2 वीडियो भी आएगी, इसमें आप देख सकते हो मैंने नया बोर्ड डाले, इसमें आप वायरिंग नया बोर्ड मैं आपको करके दिखा दूँगा, ठीक है। तब चलिए इसके वायरिंग पूरी निकालते हैं। ऊपर से मैं सेट कर लेता हूँ कैमरा को, ठीक है। फ्रेंड्स आपको करना क्या है, उसको मैं पूरे दोस्तों वायर्स में ऐसे हटा देता हूँ, जिससे मैं यहाँ पे बोर्ड निकाल दे रहा हूँ। उसका मैं यहाँ पे नया बोर्ड डालने के लिए इसमें पुराना बोर्ड यहाँ से मैं रिमूव कर दे रहा हूँ। वे कल मैं जाकर लेके जाऊँगा, तो कल आपको ये वीडियो मिल जाएगी नई बोर्ड की, ठीक है। तो इसमें ऐसे निकाल देता हूँ जितने हैं। तो अब ये दोस्तों बोर्ड तो हमें काम नहीं आएगा, इसमें दोस्तों कोई आईसी वगैरह हमारी काम में आ गई, कोई आईसी वगैरह अच्छी है तो हमारा उसमें ये वर्क कर जाए। आईसी वगैरह तो अच्छा है, ठीक है। अगर उसमें ये बोर्ड हमारा काम नहीं आएगा, इसकी बोर्ड की हालत फुल डेंजर हो चुकी है। क्या होता है ऐसा मैंने रिमूव कर दिया, देख सकते हो। अब बोर्ड की हालत आप देख सकते हो, आप ही खुद आप देख सकते हो सब बोर्ड की हालत कैसी हो चुकी है। सामने से फिजिकल कोई भी डैमेज नहीं है, पीछे से आप देख सकते हो कितने जॉइंट वगैरह लगे हुए हैं बोर्ड के अंदर। तब ये सीधी सी बात है, बोर्ड रिपेयर नहीं होगा। बोर्ड रिपेयर होगा तो भी फिर ये प्रॉब्लम करते रहेगा। तो लाइजा इसमें ये है कि भाई इसके अंदर नया बोर्ड डाल दिए, ठीक है। फ्रेंड्स इसके मैंने बोर्ड के कंडीशन ऑलरेडी मैंने कर दिए हैं, और उसको आपको बताने के लिए मैं आपको दोहरा देना चाहता हूँ। मैं हमारे यहाँ पे 7805 लगा हुआ है, रेगुलेटर ऐसी है। 7805 रेगुलेटर ऐसी है जो हमारे उसमें 12 वोल्ट से 5 वोल्ट के लिए काम करती है। यहाँ पे एक फ़िल्टर कैपेसिटर मैंने अलग से लगा दिया है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों हमारी ये लेफ़्ट राइट ग्राउंड हो गई है, ये वाली जो है हमारी ऑडियो के लिए लेफ़्ट राइट ग्राउंड हो गई। और ये आईसी हमारे स्पीकर की पिन नंबर 4 से मैंने आईसी कनेक्ट की है, स्पीकर की वायर है। और ये स्पीकर का ग्राउंड है। और दोस्तों ये हमारी सबवूफर के लिए हो गई, ठीक है। सबवूफर के लिए हो गई। और ऊपर यहाँ पर हमारी दोस्तों सबवूफर के बेस के वायर्स के लिए हो गई, ठीक है। यहाँ पे सबवूफर की तार भी लग गई। यहाँ पे पीछे की में मैंने यहाँ पे कर दिया, लेफ़्ट राइट ग्राउंड मार दिया है, माइक को भी मार दिया है, ठीक है। अगर डिटेल में आपको वीडियो चाहिए तो मैं अफरोज़ इलेक्ट्रिकल चैनल पर ऑलरेडी मैंने वीडियोस बना के रखी है। इस चैनल के ऊपर मतलब इस बोर्ड की वायरिंग कैसे करते हैं ऑलरेडी मैंने बना के रखी, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हो। तो फाइनली इसको पैक करते हैं, और थोड़ा लगभग थोड़ा काम रह चुका है। सामने का स्पीकर हमारा ख़राब है, वो भी हम डाल देंगे। उसके बाद उसको फाइनली पूरा टेस्ट कर लेंगे। प्यार अमर तू चाहे तो कदमों में